तो मैं सिर्फ आपको यहाँ पर एक सजेशन देना चाहूँगा, अगर आप ये लैपटॉप परचेस करते हो तो आप उसके साथ एक SSD परचेस कर लेना। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शोएब सिद्दीकी और आप सबका स्वागत है मेरे YouTube चैनल लैपटॉप्स एडवोकेट पर। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक HP के लैपटॉप की। इसका मॉडल नंबर है HP 15s-DU3032TU। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में। इसके अंदर इंटेल का i5 11th जनरेशन का प्रोसेसर इंस्टॉल्ड है और इसकी क्लॉक स्पीड है 4.2 गीगाहर्ट्ज और ये इंटेल टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी के साथ आता है। और इस प्रोसेसर की 8 MB L3 कैश मेमोरी है और ये 4 कोर्स के साथ आता है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके रैम के बारे में। इसके अंदर 8 GB का DDR4-SDRAM इंस्टॉल्ड है और इसकी फ्रीक्वेंसी है 2666 मेगाहर्ट्ज। तो चलिए अब बात करते हैं इसके स्टोरेज के बारे में। इसके अंदर 1 TB का SATA हार्ड ड्राइव इंस्टॉल्ड है जो कि वर्क करता है 5400 RPM पर। तो अब बात करते हैं इसके GPU के बारे में। इसके अंदर कोई अलग से ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल नहीं है, लेकिन इसके अंदर इन्होंने इनबिल्ट इंटेल का आइरिस एक्स ग्राफिक दिया हुआ है। तो चलिए अब करते हैं लैपटॉप की अनबॉक्सिंग। ये इसके साथ में इन्होंने दिया है 3 पिन इंडियन पावर कॉर्ड और इसके साथ में इन्होंने दिया हुआ है एक 65 वाट का एडाप्टर। ये इसके साथ में इन्होंने दिया हुआ है HP का सेटअप गाइड और ये हमारा HP का लैपटॉप। तो देखिए कुछ इस तरीके का दिखता है हमारा लैपटॉप। यहाँ पे इन्होंने इसका विंडोज 10 का लोगो दिया हुआ है। इसके अंदर विंडोज 10 ऑफिशियली इंस्टॉल्ड है और यहाँ पे कुछ इसके मॉडल नंबर, सीरियल नंबर लिखे हुए हैं। और ये आप देख सकते हो ये इसके एयर वेंट्स हैं। यहाँ पर आपका CPU फैन इंस्टॉल्ड है और ये इसके एयर वेंट्स, थोड़े एयर वेंट्स यहाँ पर दिए हुए हैं इसके। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके पोर्ट्स के बारे में। सबसे पहले आप ये देख सकते हो इसका लैन पोर्ट है, ये गीगाबिट ईथरनेट पोर्ट है। यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है एक HDMI पोर्ट और उसके बगल में इन्होंने दिया हुआ है USB Type-C सुपर स्पीड 5 Gbps के सिग्नलिंग रेट पे वर्क करता है ये। और इसके बगल में इन्होंने दिया हुआ है हार्ड ड्राइव का इंडिकेटर, अगर आपका लैपटॉप ऑन है तो ये इंडिकेट करेगा। और ये इसका पावर इंडिकेटर। और यहाँ लास्ट में आप देख सकते हो सिंबल दिया हुआ है यहाँ पर, ये ईयरफोन और माइक का कॉम्बो जैक है। तो अब बात कर लेते हैं इसके दूसरे साइड के पोर्ट्स के बारे में। ये सबसे पहले आप देख सकते हो SD कार्ड रीडर पोर्ट है ये। और यहाँ पे देख सकते हो आप 2 USB पोर्ट दिए हुए, ये भी सुपर स्पीड Type-A पोर्ट है जो कि वर्क करता है 5 Gbps के सिग्नलिंग रेट पर। और ये एंडिंग में देख सकते हो आप यहाँ पे DC पावर जैक दिया हुआ है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में। इसके अंदर 1920x1080p का फुल HD डिस्प्ले दिया हुआ है। माइक्रो एज है इसकी, एंटी ग्लेयर डिस्प्ले है, 250 निट्स और 45% NTSC है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके कैमरे के बारे में। यहाँ पर देख सकते हो आप, यहाँ पर इसका कैमरा दिया हुआ है। ये HP ट्रू विज़न का कैमरा है, 720p का कैमरा है। और इसके साथ में यहाँ पर और यहाँ पर ये डुअल डिजिटल अरे माइक्रोफोन दिए हुए हैं। और जस्ट कैमरे के बाजू में यहाँ पर एक फ्लैश दिया हुआ है, अगर आपका कैमरा ऑन है तो ये इंडिकेट करेगा। अब बात करते हैं इसके टच पैड के बारे में। ये देखिए यहाँ पर एक फुल साइज़ का टच पैड दिया हुआ है। इसके दोनों क्लिक्स अलग अलग हैं, ये सेपरेट कर दिया हुआ है। तो ये जो हमारा टच पैड है ये प्रिसीजन टच पैड को सपोर्ट करता है, मल्टी गेस्टर को सपोर्ट करता है। अब बात कर लेते हैं इसके कीबोर्ड के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक फुल साइज़ का इन्होंने कीबोर्ड दिया हुआ है विथ न्यूमरिक पैड। यहाँ पे देख सकते हो आप इसका न्यूमरिक पैड दिया हुआ है। लेकिन इसमें एक चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी, एक तो इतना एक्सपेंसिव लैपटॉप है, इसके साथ में इन्होंने इसके अंदर बैकलिट कीबोर्ड नहीं दिया हुआ है। और कीबोर्ड के नीचे ही देख सकते हो आप यहाँ पे इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया हुआ है। तो अब बात कर लेते हैं इसके बैटरी के बारे में। इसके अंदर 3 सेल लिथियम आयन बैटरी दिया हुआ है और ये आपका बैटरी जो है ये फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। और इसका एवरेज बैकअप है 7 to 8 आवर्स। लेकिन अगर आप इसके अंदर कोई गेम खेलते हो या हाई ब्राइटनेस करके आप इसके अंदर कोई मूवी देखते हो तो ये आपका 6 to 7 आवर्स के अंदर बैटरी लो हो जाएगा। इसका एवरेज बैटरी बैकअप टाइम दिया हुआ इन्होंने 9 आवर्स, लेकिन ये 7 to 8 आवर्स के आसपास लो हो जाता है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके ऑडियो के बारे में। ये देख सकते हो आप यहाँ पर इसका ऑडियो दिया हुआ है। एक स्पीकर इसका यहाँ इंस्टॉल है और एक स्पीकर इसका यहाँ इंस्टॉल है। लेकिन इसमें जो ऑडियो की क्वालिटी है वो आपको काफ़ी अच्छी सुनने के लिए मिलती है, जो कि इसका साउंड है इन्होंने ऊपर की तरफ दे दिया हुआ है। तो इसके वजह से जो इसका साउंड क्वालिटी है काफ़ी अच्छा इंप्रूव हो जाता है। इसके अंदर आपको एक लाउड, क्रिस्प और क्लियर ऑडियो मिलता है।
मुझे ये चीज़ HP की काफ़ी अच्छी लगती है, क्योंकि जो इसका स्पीकर है वो यहाँ पे दे देते हैं, ये ऊपर की तरफ। तो इससे जो इसका ऑडियो का क्वालिटी है वो काफ़ी इम्प्रूव हो जाता है। तो इससे काफ़ी लाउड और क्रिस्प ऑडियो आपको सुनने के लिए मिलती है। तो अब बात कर लेते हैं इसके वाईफाई और इसके ब्लूटूथ के बारे में। तो इसके अंदर आपको ब्लूटूथ का वर्जन 5 देखने के लिए मिल जाता है, और इसके अंदर रियल टेक का इन्होंने वाईफाई कार्ड यूज़ किया है, और इसका स्टैंडर्ड है 802.11 AC। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके सॉफ्टवेयर के बारे में। तो इसके अंदर इन्होंने विंडोज 10 होम सिंगल लैंग्वेज का ऑफिशियल वर्जन दिया हुआ है, जो कि जैसे ही आप इंटरनेट के साथ कनेक्ट करोगे ऑटोमेटिक एक्टिवेट हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के बारे में। तो इसके अंदर इन्होंने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2019 होम एंड स्टूडेंट वर्जन दिया है। ये देख सकते हो आप, अभी ये MS ऑफिस आपको यहाँ पर 365 शो कर रहा होगा, लेकिन जैसे ही आप इसके अंदर माइक्रोसॉफ्ट के आईडी से साइन इन करोगे या आपका जीमेल आईडी से साइन इन करोगे, तो आपका माइक्रोसॉफ्ट होम एंड स्टूडेंट यहाँ पर डाउनलोड होकर एक्टिवेट हो जाएगा। उसके लिए आपको यहाँ पर बस क्लिक करना है एक्टिवेट प्रोडक्ट पर, और आपका आईडी पासवर्ड डाल के यहाँ पर साइन इन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप अपडेट नाउ पे क्लिक कर सकते हो। यहाँ क्लिक करके आपको अपडेट नाउ पे क्लिक कर देना है, तो आपका ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2019 होम एंड स्टूडेंट एक्टिवेट हो जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं इसके एक और सॉफ्टवेयर के बारे में। इसके अंदर इन्होंने अमेज़ॉन के एलेक्सा भी दे दिया है। आप अगर आपके लैपटॉप में अमेज़ॉन एलेक्सा नहीं है तो आप इसको अलग से भी डाउनलोड कर सकते हो इनके प्ले स्टोर से। तो चलिए अब बात कर लेते हैं लैपटॉप के फाइनल रिव्यू के बारे में। ये लैपटॉप दिखने में काफ़ी अच्छा है, नेचुरल सिल्वर कलर का लैपटॉप है ये, और ये आपका लैपटॉप 1.75 kg का लैपटॉप है। तो आप इसको लाइट वेट लैपटॉप भी नहीं बोल सकते हो, और ना ही आपको इसको बहुत ज़्यादा हैवी लैपटॉप बोल सकते हो। एक मीडियम लैपटॉप है। अब अगर मैं बात करूँ इसकी परफॉर्मेंस की, तो ये काफ़ी स्लो लगा मुझे, क्योंकि मैंने बहुत सारे लैपटॉप यूज़ किए, उसके अंदर SSD इंस्टॉल थी। तो इसलिए जब मैं इसको यूज़ कर रहा था, इसके अंदर SATA हार्ड ड्राइव इंस्टॉल्ड है, इसलिए लैपटॉप मुझे बहुत ज़्यादा स्लो लग रहा था। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने क्रूशल का 500 GB का SSD ले लिया है। ये मैं इसको इसके अंदर इंस्टॉल करने वाला हूँ। तो ये लैपटॉप जो स्पीड मुझे अभी प्रोवाइड कर रहा है, वो जब मैं SSD इंस्टॉल कर दूंगा तो उससे 10 to 20 टाइम फास्ट परफॉर्म करेगा ये लैपटॉप। तो मैं सिर्फ आपको यहाँ पर एक सजेशन देना चाहूँगा, अगर आप ये लैपटॉप परचेस करते हो तो आप उसके साथ एक SSD परचेस कर लेना। अगर आपका बजट नहीं इतना 500 GB का SSD परचेस करने के लिए, तो आप 240 GB तक का भी परचेस कर सकते हो। आपको SSD इंस्टॉल करना होगा तो ही आपको ये काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। तो अगर आपको ये लैपटॉप परचेस करना है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से परचेस कर सकते हो। या तो आप परचेस करने से पहले एक बार इंक्वायरी कर लेना, क्योंकि हो सकता है आपको ऑफलाइन ये काफ़ी सस्ते में मिल जाए। कभी कभी ऑफलाइन भी ट्राई करना चाहिए, हर बार ऑनलाइन बाई नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोनों के रेट में काफ़ी डिफरेंस रहता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।